Hello everyone, the most consistent YouTuber of India is welcoming you to another video. It feels so good to be. Can you see my smile? This feeling is bliss. पहली चीज तो भाई सब लोग जाके कमेंट सेक्शन में मेरे को जाके बताओ कि तुम लोग कैसे हो और तुम लोग को मेरे गाने सुनने में मजा आ रहा है कि नहीं. So ladies and gentlemen, this is gonna be the second episode of Chronicles of Hype. As you guys have read it in the title, it's gonna be about YouTube rappers and the diss tracks in the YouTube Indian YouTube community. I had like amazing sandwich today, bro. I feel so good, bro. I had like some mozzarella cheese and shit in it, bro. It was crazy, man. Anyways. Coming back to the topic, man, let's talk about some YouTube rappers and the diss tracks. They've been making a lot of diss tracks. Why is there so much diss track, bro? Distract ho gaya hu main. Why is every YouTube rapper so angry? Gussa nikalna hai beat pe, like, nahi tu chutiya, udta ye teer le lo, udta ye teer, bro. That is some bars. Okay, let's bring this video to a serious note. That's never gonna happen in my videos, guys. Forget about it. This is the most chillest Azuz you'll ever see. Tumhe yaad hai main pehle ek video mein ek same white color ki t-shirt pehen ke aata tha, us pe bhi yahan pe Morty bana hua tha. Just an upgraded version, man. Signifies the same thing. Bhai, tujhe udta teer chahiye kya, bro? Okay, no, like seriously, but like, I have one question. Why are YouTubers not making anything other than diss tracks? Why? Now, I'm not going to counting all YouTubers. Some, I know I sound hypocritical, क्योंकि भाई मैंने भी diss track बनाया है, मैंने भी उससे views कमाए हैं, blah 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 blah. But wait, man, just wait. That's exactly why I'm making this video, bro. Let's talk about diss tracks. No second thoughts. Diss tracks blow up, be it anywhere. ठीक है, be it the YouTube rap scene, be it the DHH, be it the underground rap scene. भाई लड़ाई, झगड़ा, मसाला, तड़का, we all love that shit, bro. It is bound to blow up. And sometimes while rappers are doing the diss, they sometimes intentionally or unintentionally, I don't know, enter the LGBTQ community. I don't know, bro. Like whatever it is, man, we are promoting everything, man. We love everything, man. Hip hop loves us. We love hip hop, bro. Hip hop for all, bhai. Don't differentiate. We love anything. Come, take time, enjoy music, go, bhai. But when this word YouTube, no, it gets added in front of a rapper, no. These people are very clever, bro. And for YouTubers in general, numbers are very important because usse hamara Zomato chalta hai, theek hai. Ye number wali cheez pe hum baad mein aayenge. Main pehle kuch bata deta hu. Main ye nahi keh raha ki bhai diss track banana kuch galat hai. Main bhi bana chuka hu. And anyways, hip hop is a genre like which is free to all, where anyone can use it to express themselves. Showcase their talents, prove their worth, show what they're made up of, just like you can do in this game. World of Tanks, which is a free-for-all war type of game which revolves around tanks. You can call it like a battle royale made for tanks. Yeah. This game has won a lot of awards too. For instance, the Guinness World Record for the most players logged into an MMO server at a given point of time. Crazy. You can play this game with your friends, just like how you can, you know, bounce on a beat in the rap scene with your friend and, you know, do a cool app. Squad bana lo bhai apni. This game has also considered the feelings of a loner who like to drop singles. There are more than 10 million active players on this game, bro. You can randomly queue with anyone and enjoy the game. And you know how like when you rap, you tend to use different kind of flow switches, like different metaphors, wordplays to showcase your abilities and your flexibility, whatever. Similarly, this game has 600 different kind of tanks inspired by real life. Each has its own ability, bro. Lightweights, heavyweights, destroyers. This game is kind of competitive. You'll have to use strategies, build tactics along with your friends to destroy your opponents. Dimag lagana padega thoda. Ek cheez mere ko achhi lagi na is game के बारे में, भाई वैरायटी बहुत है. अनलाइक लाइक यूट्यूब रैपर्स, भाई बस डिस कर रहे हैं भाई, एक दूसरे को डिस कर रहे हैं भाई. व्हाट द फक. दिस गेम ऑफर्स मोर देन 40 डिफरेंट मैप्स लाइक ओपन फील्ड्स, डेजर्ट्स. सो लाइक इफ दिस एंटाइसेस यू, ब्रो, यूज द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन. इट्स फ्री टू प्ले. ऑल्सो इफ यू यूज माई कोड टैंक मेनिया, यू विल गेट अ प्रीमियम टैंक फ्री एंड यू विल गेट 3 अदर प्रीमियम टैंक्स टू ट्राई आउट फॉर अ व्हाइल. आई थिंक इट्स अ गुड डील. द गेम इज गुड, ग्राफिक्स आर गुड. इट्स क्रेजी फन व्हेन यू प्ले विद योर फ्रेंड्स, ब्रो. एनी गेम यू प्ले विद योर फ्रेंड्स, दिस इज फन, ब्रो. यूज द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, एंजॉय द गेम. कंटिन्यूइंग विद द वीडियो, नाउ कमिंग बैक टू नंबर्स. सो मोस्ट ऑफ द बीफ दैट यू हैव सीन ऑन YouTube, मेजॉरिटी ऑफ इट, चलो majority nahi, half of it, they are just two hands that shook each other under the table and they just came on to YouTube to earn numbers. Not even kidding, because they all want views. Numbers are very important for a creator. Why? Because more numbers on your channel equals subscriber gain, equal more views on other videos, equals more AdSense value, equals more brand value, equals more money you make. That's how it works. So just for these numbers to come on to their channel, sometimes people don't care about what they're doing with the genre of hip hop and how they are, you know, just misusing it. They don't realize it because they're blinded for hype. This track niklega, channel heat up hoga. Now some of the YouTubers don't really know how to make money out of their music, but some really do and they are doing their thing. Baakiyon ke liye it's just a 4-minute song which is just gonna earn money from AdSense, that is the YouTube ads that are being played on the video. Aur agar tumhe jodna hai to tum Spotify ka bhi revenue laake jod do, koi baat nahi. Kyunki dekho, gana bhai 2.5 ya 3 minute se upar ka to koi zyadatar, in general bol raha hu, zyadatar log nahi banate hai, prefer nahi karte. To zahir si baat hai ki music video bhi 3-4 ya max to max 5 minute ki video hogi. Correct. Kuch exceptions hain jaise ki bhai tum falling
बैक ले लो ड्रेक का, पॉप स्टार ले लो, या जैक बॉयज ले लो ट्रैविस स्कॉट का। सो कमिंग टू द पॉइंट, यूट्यूब पॉलिसी ये कहती है कि अगर आपकी वीडियो 8 मिनट से ऊपर की है तो आप वीडियो के बीच में भी एड्स डाल सकते हो, अगर 8 मिनट से नीचे की है तो आपके सिर्फ वीडियो के शुरुआत में और वीडियो के लास्ट में एड्स आएंगे। नाउ यू कैन नॉट कंट्रोल द नंबर ऑफ एड्स दैट यू वांट टू पुट ऑन योर वीडियो, सो व्हाट डू यू डू टू इंक्रीज द एड रेवेन्यू, बिकॉज़ मैंने कहा कुछ रैपर्स के लिए दैट इज द ओनली सोर्स ऑफ इनकम फॉर देयर म्यूजिक। तो अब ऐसा क्या करा जाए कि एड रेवेन्यू मैक्सिमम पहुंच पाए विद जस्ट टू एड्स, दैट इज ऑन फ्रंट एंड इन द एंड। सिंपल आंसर, यू नीड व्यूज ऑन दैट वीडियो, बिकॉज़ जितने व्यूज आएंगे उतने एड्स चलेंगे और जितने एड्स चलेंगे उतना पैसा बनेगा। और भाई व्यूज कहां से आते हैं? फकिंग डिस्ट्रैक्ट, बिकॉज़ अ डिस्ट्रैक्ट हैज दिस गोल्डन एलिमेंट व्हिच इज कॉल्ड अ कंट्रोवर्सी, एंड कंट्रोवर्सी विल फेच यू व्यूज, इट इज रिच इन व्यूज। पर अजूस भाई आपने भी तो डिस्ट्रैक्ट बनाया, आप दूसरों को कैसे टोक रहे? पता है ब्रो, पता है, आई नो मैं पूरी वीडियो में शायद हिपोक्रेट साउंड कर रहा हूँ, बट वेट मैं अपने दो गाने यूज करके तुम्हें एक चीज समझाने की कोशिश करता हूँ। यूट्यूब पे मेरे दो गाने, एक मेरा डिस्ट्रैक्ट मगशॉट और एक लैवेंडर जो अभी रिलीज किया मैंने एक महीना हो गया। मगशॉट हैज 937k व्यूज एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम एंड लैवेंडर हैज 263k व्यूज एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम। आई नो देयर इज अ बिग डिफरेंस बिटवीन द अपलोड डेट्स ऑफ दीस टू वीडियोस। मगशॉट कुछ 6-7 महीने पहले आया था, दिसंबर में आया था, और लैवेंडर लास्ट महीने रिलीज हुआ है। बट हियर इज द एक्साइटिंग पार्ट, दोनों गानों को एक महीना तो हो ही चुका है, मगशॉट को तो 6 महीने हो गए, लैवेंडर को एक महीना हो चुका है। लेट्स कंपेयर द फर्स्ट मंथ ग्राफ ऑफ बोथ द ट्रैक्स। कैन यू अंडरस्टैंड दिस ग्राफ हियर? ये जो नीचे यहाँ पे ग्रे लाइन बन के आ रही है दैट रिप्रेजेंट्स द टिपिकल व्यूज आई गेट इन दिस यू नो पीरियड ऑफ टाइम लाइक फर्स्ट 65 डेज और से। द ब्लू लाइन रिप्रेजेंट्स द व्यूज ऑन मगशॉट। डू यू सी द बिग गैप बिटवीन देम? दिस सॉन्ग विद इन 3 डेज ऑफ अपलोडिंग हैड 350k व्यूज ऑन इट। नाउ लेट्स कंपेयर दिस ग्राफ टू लैवेंडर। डू यू सी द डिफरेंस इन द ग्राफ्स? मेरा ये गाना टिपिकल रेंज से भी कम कर रहा था जब मैंने इस गाने को अपलोड किया था। एक हफ्ते दो हफ्ते बाद ये गाना उठा है। व्हाई? Because Lavender did not have this element called controversy in it. That's why I did not get as many numbers as my diss track. And honestly speaking, I love the graph of Lavender more than Mugshot because Lavender gana sab pe ek phool ki tarah ek uga hai. You know, it grew on everyone. The name was perfect for the song. It grew on all of us. I'm pretty sure tum logo mein se kai log Mugshot utti baar wapas sunne nahi gaye honge jitni baar tum log Lavender wapas sunne aaye honge. That is exactly the thing, bro. Mugshot was a diss track. It is supposed to fetch numbers. Wo playback wali cheez nahi hai usme. And thank you so much for all the love. Bhai 2 lakh stream ho भाई Spotify पे पहले गाने पे, भाई let's fucking go, भाई thank you so much man for the response। तो controversy का जो element होता है ना, वो numbers को इतना overpower कर देता है ना bro, इतना overpower कर देता है, क्योंकि देखो reaction channel पे भी views आएंगे क्योंकि controversy element है। अब अगर भाई reaction video पे views आ रहे हैं तो obviously जिस चीज पे या जिस गाने पे तुम react कर रहे हो उस पे भी views आएंगे। It's all a fucking process of hype bro, hype maintained रहती है। controversy होती है शुरुआत की जो fire होती है, फिर वो आग distract पे निकलती है, और फिर जो उसका residue होता है वो भाई reaction video से बनता है। You see it for yourself, bro. Mugshot पे 20 से ऊपर reaction videos बनी है, but Lavender पे सिर्फ एक बनी है। तो तुम लोग खुद देख लो कि numbers कहाँ से fetch हो रहे हैं और क्यों fetch हो रहे हैं। Damn, bro. Black people, bro. Thank you, bro. Appreciate it, bro. Appreciate it. Fukra insan, bro. Thank you for the shout out, man. Mini gym vlog. भाई सही बता रहा हूँ, आई लव इट, आई लिटरली लव इट जब यूट्यूबर्स गाना बनाते हैं और वो गाना अमेजिंग होता है, लाइक बाय गॉड, मतलब मजा आ गया। ये अजूस भाई ने गाना बनाया लेवेंडर, एंड आई लव इट भाई, इतना अमेजिंग सॉन्ग, अप्रिशिएट इट। सो आई होप नाउ यू अंडरस्टैंड व्हाई पीपल फोर्स कंट्रोवर्सीज, व्हाई पीपल मेक प्रेफर मेकिंग डिस्ट्रैक्ट्स and you know not something else। भाई तुमने एक चीज नोटिस करी? एक बंदा है, उसने एक यूट्यूबर को गाली दी, फिर उसका एक भाई आता है और फिर वो उसी यूट्यूबर पे डिस्ट्रैक्ट निकालता है, जबकि उस यूट्यूबर ने पलट के कुछ जवाब भी नहीं दिया ना तुम्हें गाली बकी, और वो यूट्यूबर रैप भी नहीं करता है। ये तो तुमने सीन बना रखा है भाई, व्हाट? और भाई गाना क्या निकाला? भाई उड़ता तीर, भाई फक ऑफ। भाई गाने पे व्यूज नहीं आ रहे तो भाई भाई से कॉन्ट्रोवर्सी फोर्स करवा के भाई डिस्ट्रैक्ट निकाल दिया ताकि मेरा म्यूजिक करियर फिर से लिफ्ट अप हो जाए। भाई ये जो ग्राफ दिख रहा है ना, बस यही ग्राफ एक रीजन है जो एक यूट्यूबर दूसरे यूट्यूबर को हर बीट पे भाई बस गाली बकता रहता है, भाई उड़ता तीर लेने के लिए बोलता Which in a way is an insult to hip hop। क्यों भाई? क्योंकि तुमने hip hop को एक पिंजरे में बंद कर दिया भाई। You have restricted it so much, bro। Hip hop is so vast। It's not only limited to expressing your anger on a beat and making just diss tracks and diss tracks। और तुम सिर्फ अपने मुनाफे के लिए इस्तेमाल कर रहे हो। Majority of your diss tracks are just and just for one purpose: more faces on your channel, more heat on your channel। अब मैं क्या यहाँ पे ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि diss track बनाना गलत है या उनको hype करना गलत है या फिर diss track से पैसा कमाना गलत है? बिल्कुल भी नहीं। मैं तो इनफैक्ट उल्टा कहता हूँ। Don't let any of your work go for free, because एक artist जब अपने learning stage पे होता है, वो अपने 5-6 साल अपनी गांड घिसता है without exposure, without money, without support, without anything, bro. So if you have reached a point where you have all of those things, bro, just don't miss out on any opportunities. What I say, what I'm trying to say here is कि don't pick out one small piece of hip hop, okay? Just because it is fetching you numbers, just because it is you know feeding your greed for numbers and hype. Instead, I'd say कि भाई absorb the culture, learn the culture properly, उसके बाद do whatever the fuck you want. If at this point I bring D Abdul and make him sit in front of me
me and ask him where did hip hop originate from or why was this culture introduced, he will be blank. हाँ भाई सब diss कर रहे हैं, मैं भी diss करूँगा भाई. DHH में भी यही हो रहा था एक point पे, भाई hip hop मेरा है, hip hop भाई, hip hop इस country में originate हुआ ही नहीं, hip hop इस country में introduce किया गया. जब एक चीज यहाँ उगी नहीं है तो तुम उस चीज के लिए कैसे लड़ सकते हो कि मेरा है, भाई hip hop में मेरा तेरा है नहीं, hip hop सबका है. बस कुछ लोगों ने मजाक बना के रखा हुआ इस culture का और उसकी वजह से ना अच्छे artist पे लोग सो रहे हैं. You're sleeping on the good artist. कृष्णा ने जो वो स्टोरी डाली थी ना जिसपे इतना बड़ा कॉन्ट्रोवर्सी हो गया था, वो सही चीज बोल रहा था भाई. Maybe his way of expressing it was wrong. If he used the word some YouTube rappers, so it would have made perfect sense. ये चीज मैंने कहीं पहले भी बोल रखी है भाई, जिनको उस चीज से ऑफेंड होना था उनके अंदर आग लगी और अपना पॉइंट प्रूफ करने के चक्कर में कृष्णा ने जो बात कही थी वो सच प्रूफ कर दी और उसकी वजह से कीचड़ किस पे उछलता है भाई, अच्छे आर्टिस्ट लोगों पे भाई. लेट्स गो, डिस्ट्रैक्ट करवा दो भाई, डिस्ट्रैक्ट बना दो भाई. एक स्टोरी पे इस बंदे ने मौका नहीं छोड़ा और बनाया भाई डिस्ट्रैक्ट. क्यों बनाया भाई, हाइप. आगे चल के भाई फिर लोग कहेंगे भाई ओ भाई कृष्णा को डिस कर दिया, हाइप में आ जाएगा ना बंदा. लेट मी टेल यू दिस, यू विल स्टे इन दैट हाइप फॉर लाइक मैक्स टू मैक्स अ मंथ एंड देन नोबडी इज गोना लिसन टू यू. दैट्स एग्जैक्टली व्हाट्स हैपनिंग विद यू ब्रो. जस्ट वन सॉन्ग एंड आई बीट योर मंथली लिसनर्स. इट वाज़न्ट इवन अ फकिंग डिस्ट्रैक्ट, आई डिडन्ट इवन हाइप दैट सॉन्ग. व्हाट आर यू ऑन ब्रो? सो मेनी यूट्यूब रैपर्स आउट देयर विद प्योर टैलेंट, प्योर नॉलेज ऑफ कल्चर, नो हाउ द फकिंग थिंग वर्क्स, बट यू नो द ऑडियंस इज जस्ट स्लीपिंग ऑन टू देम. और ऑडियंस की भी गलती नहीं क्योंकि नंबर्स तो इन चूतियों ने उठा रखे हैं ना भाई, नंबर्स तो इनके पास है तो जाहिर सी बात है व्यूज भी इनके पास ही जाएंगे. सारे फेसेस इनको पहले देखेंगे तो ये बेंचमार्क सेट करते हैं, अच्छे आर्टिस्ट लोग इनकी परछाई बनते हैं और फिर कलेक्टिवली सब एक साथ जज होते हैं कि भाई यूट्यूब रैपर्स चूती हैं, वन्नबी हैं. एंड ब्रो यूट्यूब रैपर पे जो लोग शिट ऑन करते हैं ना भाई, एक चीज पूछना चाहूंगा भाई आप लोगों से, आपने अपनी सबसे पहली म्यूजिक वीडियो कब देखी थी, कहां देखी थी, वेयर डिड यू फिगर आउट ओल्ड स्कूल हिप हॉप और वेयर डिड यू नो अबाउट देयर कल्चर, वेयर डिड यू फाइंड आउट कि उनका एनवायरनमेंट कैसा है, कब देखने को पता चला कि भाई म्यूजिक वीडियो कुछ और कहती है, गाना कुछ और कह रहा है, ओ दिस इज हाउ दे ड्रेस, ओ दिस इज व्हाट दे ईट, ओ दिस इज व्हाट दे फेस्ड इन देयर लाइफ, ओ रेसिज्म, द वॉर ऑन ड्रग्स, वेयर डिड यू फाइंड आउट ऑल दिस ब्रो? सेम फकिंग प्लेटफॉर्म जिस पे अभी तुम बैठ के ये वीडियो देख रहे हो. 8 Mile जैसी मूवी मैं मेरे टाइम पे यूट्यूब पे थी, वो 17 बार बैठ के मैं यूट्यूब पे ही देखा. यहां तक कि जो भी मेरे को रैप करना आता है, जो भी मैंने सीखा ना यूट्यूब से, बीट उठा उठा के उस पे बैठ के लिखता था, प्रैक्टिस करता था, स्पिट करता था, उन्हीं से सीखा है. बुला भाई मेरे को यूट्यूब रैपर भाई, मैं फक्र से कहता हूं आई एम अ फकिंग यूट्यूब रैपर भाई, गो अहेड. मैं तो कहता हूं हम सब में यूट्यूब रैपर है ब्रो. और जो ये बोलेगा ना कि भाई मैं तो आईपॉड में सुनता था वॉक, भाई तूने भी ना यूट्यूब से लिंक कॉपी करके किसी MP3 कन्वर्टर से जाके उसको डाउनलोड करके अपने आईपॉड में भरा होगा. ये बकचोदी मत काटियो क्योंकि इस पॉइंट ऑफ टाइम में भी ना अगर ऐप स्टोर पे जाके आपको $2 का कोई ऐप मिलेगा तो आपकी गांठ फटेगी उसको खरीदने में. तो मुझे ये मत बोला कि भाई 10-15 साल पहले तू iTunes से $2-3 के गाने खरीदता था. What the fuck? Just an opinion. अगर YouTube rappers distracts से हटके या distracts के beyond जाके भाई कुछ नया try करें या कुछ अपना लेकर आए, अपनी story सुनाएं अपनी audience को, I feel कि you know थोड़ा YouTube rap game थोड़ा better हो सकता है, वरना तो फिर YouTube rapper भाई जिंदगी भर गाली खाते रहेंगे bro. तो हाँ भाई मैं, मेरे को फटना था, मैं फट गया भाई. कुछ चीजें क्लियर करनी थी वो मैंने बोल दी भाई. और भाई मैं ऑनेस्टली एक चीज बोलूंगा, मेरे को यूट्यूब से ज्यादा ना भाई म्यूजिक बनाने में मजा आता है मेरा. लेट मी मेक दिस सिंपल भाई, यूट्यूब मेरा पेट पालता है भाई, बट मेरा रियल पैशन म्यूजिक है ब्रो. आई हैव टू डू दिस क्योंकि मेरी ऑडियंस जो भी बनी है वो यूट्यूब करने से ही बनी है, मैं उनको पीछे नहीं छोड़ सकता. मैं थोड़ा शिफ्ट हो रहा हूँ, दूसरी चीजें ट्राई आउट कर रहा हूँ. तुम लोग मेरे को मेरे वीडियो से ज्यादा उस पर प्यार दिखा रहे हो सालों, क्या है? बट नहीं भाई, थैंक यू सो मच भाई. मैंने लैवेंडर पे इतना अच्छा रिस्पॉन्स एक्सपेक्ट नहीं किया था. स्पॉटिफाई वगैरह का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है. और हाँ भाई, शायद ये वीडियो डालने के बाद मैं जाऊँ स्टूडियो भाई, कुछ बनाऊ, कुछ आ रहा है बहुत जल्द. मैं पहले क्लियर कर देता हूँ, उसकी वाइब लैवेंडर जैसी नहीं होगी, वो स्लो सॉन्ग नहीं होगा, थोड़ी उछल कूद होगी उस बीट पे. तो बस भाई वेट करो, बस अब बाकी तुम लोग संभाल लोगे, मुझे पता है भाई तुम लोग अमेजिंग लोग हो भाई, इतना प्यार दिखाया हो ना तुम लोग मेरे म्यूजिक पे भाई, फकिंग फील्स अमेजिंग डूड. थैंक यू ब्रो. एंड डोंट फॉरगेट टू प्ले वर्ल्ड ऑफ टैंक्स, यूज द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, इट्स फ्री भाई, जाओ. मेरा कोड भी यूज करना मत भूलना, जाओ. इस वीडियो के लिए इतना ही भाई, आई होप यू गाइस एंजॉयड इट, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टिल देन प्लीज टेक केयर, स्टे सेफ एंड Every day we fight, but I couldn't stop loving her. I could smell her in my bed, she smells like lavender. I wanna see her, I'm crossing days on my calendar. She's more beautiful than